औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों आज 17 तारीख पहला महीना 2024 नई नई नस्लों का माल लाया है अख्तर गोट फार्म। इंशाल्लाह शौकीनों को शौक कराऊंगा, शुरू करूंगा अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करूंगा। वीडियो पूरी देखा करें, अच्छी अच्छी बातें होंगी, अच्छा शौक कराऊंगा इंशाल्लाह। ऐसी बकरियां लाऊं कि धमाका हो जाएगा। आज तो शुरू करते हैं। तो दोस्तों माशाल्लाह इसका कीमत ऑन कॉल है। किसी दोस्त को चाहिए फुल तैयारी पे दोस्तों, ये चीज़ वो होती है दोस्तों, लाने वाले को सलाम है दोस्तों। ऐसा चीज़ कोई नहीं लाता है माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ ऑन कॉल कीमत है, किसी दोस्त को चाहिए तो दोस्तों उसका कीमत ऑन कॉल है। ऐसी चीज़ कोई नहीं लाता है दोस्तों। ये समझो माशाल्लाह सिंध की मशहूर चीज़ नस्ल बकरियां हैं दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए। ये इससे कान पेंसिल की तरह होते हैं, बिल्कुल लूरी नस्ल की बकरी है, फुल तैयारी पे है और एक नंबर बकरे से लगी हुई है। कीमत इसका ऑन कॉल है, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करना। जाने दे रहा हूँ, ये देखें दोस्तों, ये 26-25 इंच कान इसके दोस्तों, पतले पतले खूबसूरत तरह। तो आइए देखते हैं मजीद यहाँ से आपको शौक में क्या कराता हूँ। इंशाल्लाह जाना नहीं, वीडियो पूरी देखना, इंशाल्लाह अच्छा माल होगा। इसका था इंतजार, वो आ गया शाकर दोस्तों। आज मेरे पास वो नस्ल आई है दोस्तों, इंशाल्लाह लाने वाले को सलाम होता है। असल डीडीपी बकरी, जिसका जिस्म देखें, थन देखें दोस्तों और बच्चा देखें। अभी 10 दिन भी नहीं हुए, नाप भी माशाल्लाह पड़ी है बच्चे को माशाल्लाह। ये बच्चा छोड़ें, ये देख लें दोस्तों, असल डीडीपी दोस्तों बकरी आया हूँ। लाने वाले को सलाम, लाने वाले को चैलेंज दोस्तों। वो चीज़ लाया हूँ दोस्तों, ये बाबा जी जेलम वाले उसके लिए लाया हूँ। अगर वो दोस्त बाबा जी के पास चले गई तो अच्छी बात है, अगर बाबा जी ने बोला ये नहीं दूसरी तो सिर्फ और सिर्फ 80,000 दोस्तों। एक टाइम का 1.5 किलो दूध देने वाली बकरी लाया हूँ दोस्तों। जरा चलाएं, बच्चे को उठाएं, जरा आगे चलें, पीछे कैसे आती है बच्चे की। ये देखें दोस्तों, ये वो चीज़ है दोस्तों, हर बंदा नहीं लाता है। खाली टेडी टापरी गुलाबियों को लोग पड़े हुए हैं। अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह सिंध की मशहूर बकरियां पड़ी हुई है, नस्लें ऐसी पड़ी हुई है दोस्तों, किसी ने देखी भी नहीं है दोस्तों। तो अख्तर गोट फार्म आपके लिए वो चीज़ लाया है दोस्तों, लाने वाले को सलाम होता है। शौक कराऊंगा शौकीनों को दोस्तों, और मेरे चैनल को सपोर्ट करें। जो नए दोस्तों चैनल पे आ रहे हैं उसको सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो मिले और शौकीनों को शौक कराऊं दोस्तों। तो 80,000 रुपये हैं दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए रब्ता करें। मजीद जाना नहीं, शौक तो शौक ऐसा कराऊंगा कि इंशाल्लाह दोस्तों, आप जो दोस्त खाली वीडियो देख रहे हैं तो शौक पूरा करें। अगर लेने वाले हैं दोस्तों कॉल करें, नंबर स्क्रीन पे लिखा है उस पर रब्ता करें। तो आइए मजीद देखते हैं यहाँ से शौक आपको क्या कराता हूँ जी दोस्तों। तो माशाल्लाह आज मेरे पास एक बकरी आई है जंबो साइज की, फुल तैयारी पे, चड्डा कंप्लीट तैयार है माशाल्लाह। नकोड़ चेक करें बकरी का, लंबाई खूबसूरती हर चीज़ में ओके। कलर चेक करें दोस्तों, दांतों में 6 है दोस्तों। बकरी का वजन देखें, खूबसूरती देखें, थन की लंबाई देखें दोस्तों। माशाल्लाह दोस्तों, फुल तैयारी पे दोस्तों। चड्डा देखें कंप्लीट आ गया, कलर देखें दोस्तों, दांतों में 6। इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से 2 बच्चे देवे तो दोस्तों पैसे बराबर हो जाएंगे। ऐसा रेट बता रहा हूँ। सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 60,000, सिर्फ और सिर्फ 60,000 में बकरी आपको मिल रही है। रेट एक ही होगा। अगर पंजाब के दोस्त देख रहे हैं उनको पड़ेगी 62,000। अगर कराची वालों को देखने में आ रही है तो सिर्फ और सिर्फ 60,000। किराया रक्शे का अलग देना पड़ेगा। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। मेरे वीडियो लाजमी देखा करें, अच्छी बातें होंगी। और मेरा जो नया चैनल अख्तर गोट फार्म से, उस पर मैं बीमारी वगैरह, बकरी डिलीवरी बच्चे कैसे देती है, हर चीज़ का मालूमात देता रहता हूँ। इंशाल्लाह उस पर भी चैनल पे जाएं, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो आइए मज़ीद देखते हैं यहाँ से शौक आपको मैं क्या कराता हूँ। अख्तर गोट फार्म इंशाल्लाह एक से एक शौक कराएगा दोस्तों। तो आइए मज़ीद आपको, और दोस्तों मैं एडिटिंग करके वीडियो नहीं बनाता हूँ। मैं अपने मोबाइल के जो सेम जो नज़र आता है वो चीज़ का मैं वो वीडियो बनाता हूँ। मैं खूबसूरती का नहीं डालता हूँ तो भाई खूबसूरत लगे, फैलाना लगे। तो ये चीज़ मैं जो चीज़ है वो दिखाता हूँ, नुक्स छोटा बड़ा बताता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर गोट फार्म खुद व्यापारी है, खुद समझदार, अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ बताता हूँ मैं। ये नहीं खाली वीडियो बना के आप लोग ब्लैकमेल करूँ, वो मेरे पास काम नहीं है दोस्तों। तो सिर्फ और सिर्फ 60,000 किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। माशाल्लाह जिसका था इंतज़ार दोस्तों वो आ गया शाकर। आज मेरे पास एक बकरी इंतहाई वजनी खूबसूरत जिस्म भरो ये चीज़ माशाल्लाह दिखा रहा हूँ दोस्तों आपको। चड्डा देखें, और इसका बच्चा एक नहीं 4 थे, मगर मालिक ने बोलता है अख्तर भाई मैं ये मजबूरी में बेच रहा हूँ क्योंकि 3 बच्चे में मादियाँ जो ये चारों की चारों मादियाँ दी थी। 3 उसने रख ली, एक मुझे अपनी बकरी के साथ ले आया था बेचने के लिए। बोलता अख्तर भाई ये मैं मजबूरी में बेच रहा हूँ, खानदानी बकरी है मेरे पास। तो दांतों में 6 पे आई है, मगर इंतहाई बड़ी बकरी है दोस्तों, ऐसी मैंने भी नहीं लाई है। ये देखें दोस्तों, इसका जिस्म दिखा देता हूँ, ज़रा देखें। ये देखें दोस्तों, हड्डी नज़र नहीं आ रही है दोस्तों, इतनी बड़ी माशाल्लाह बकरी है, खूबसूरत। का चड्डा देखें दोस्तों, तकरीबन 1.5 किलो दूध देने वाली बकरी है माशाल्लाह। इसका बच्चा जो है चूसी नस्ल का है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, रेट दोस्तों एक की कमी पेशी नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ 90,000।
सिर्फ और सिर्फ 90,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। ये अगर किसी के पास अच्छा बकरा है तो दोस्तों उससे लगाएं और इसके बच्चे निकालें। दोस्तों ये ख़ानदानी बकरी है दोस्तों, जैसा नर लगता है ऐसा बच्चे देती है दोस्तों। ये देखें दोस्तों, माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 90,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह, चीज़ का कदर करें। माशाल्लाह उस पे होती है दोस्तों जो चीज़ दिखने में नज़र, ऐसा नहीं है मैं माशाल्लाह माशाल्लाह करता रहूँ और आपको मैं डुबाता रहूँ, वो मेरे पास काम नहीं है। वीडियो हर कोई बनाता है मगर हर किसी को समझ नहीं है दोस्तों, खाली वीडियो बनाते हैं। मगर ऐसा नहीं, जिससे भी लेते हो तसल्ली करके लो। वीडियो वाले कहने पे किसी से नहीं लो, जो वीडियो बनाते हैं उनके कहने पे किसी से नहीं, क्यों समझते नहीं है। सिर्फ उनका काम है वीडियो बनाना, मगर उन चीज़ को, इस चीज़ का इल्म नहीं है ये चीज़ है क्या, क्या है या क्या नहीं है, वो कुछ उनको पता नहीं है, खाली वीडियो बनाते हैं। तो ये है कि जिससे भी लेते हो तसल्ली करके लो। अपना ईमान लोग भेज देते हैं, चाहे मैं हूँ चाहे कोई, वो पैसे के ऊपर जो लोग जो है ना झूठ बोल के काम करते हैं। अल्लाह पाक हर किसी को हिदायत परवरदिगार, चाहे मैं हूँ चाहे कोई और भी हो। तो 90,000। तो आइए देखते हैं मस्जिद और यहाँ से शौक में आपको क्या कराता हूँ। तो आइए देखते हैं मस्जिद दोस्तों, यहाँ से शौक आपको क्या कराता हूँ उसका दीदार कराते हैं। आइए जी दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह। आज मेरे पास एक बकरी आई है, बड़े पेट की बकरी दोस्तों आई है, फुल तैयारी पे, पटेरी बिसर में, चड्डा इसका कंप्लीट है, डम्बू बकरी है, डाम्बू। जरा चला सेट बैग तुम्हें, ये देख लें दोस्तों, बड़े पेट की बकरी है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, कान से छोड़े आगे जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए, रेट एक ही होगा दोस्तों, कमी पेशी नहीं, सिर्फ और सिर्फ 45,000 रेट एक ही होगा। काफ़ी दोस्त बोलते हैं कमी पेशी करो, कमी पेशी नहीं होती है। 2 बच्चे निकल पैसे आ गए दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 45,000। बड़ी वजनी बकरी है दोस्तों, कोई मामूली बकरी नहीं, वजनी बकरी है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 45,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। ये 2 बच्चे आ गए, आपके पैसे आ गए दोस्तों। बच्चा दूध भी माशाल्लाह देखें, चड्डा बिल्कुल बैठा हुआ है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 45। दांत खोले बकरी के, ये देख लें दोस्तों, बिल्कुल जवान बकरी है दोस्तों। दांतों में 4 6 की तरफ आने वाली है। 45,000 में जाने दे जिधर। तो आइए मज़ीद देखें यहाँ से शौक आपको मैं क्या कराता हूँ। तो आइए देखते हैं दोस्तों, दूसरा माल आपको दिखाता हूँ। जाना कहीं नहीं, वीडियो पूरी देखें, इंशाल्लाह आज आप लोगों को शौक कराऊंगा दोस्तों। अख्तर गोट फार्म का ये वादा है, आपको शौक कराएंगे। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। दोस्तों आज मेरे पास एक अबलग बकरी आई है, जिसका चड्डा देखें कितना खूबसूरत, और बच्ची देखें उससे ज़्यादा खूबसूरत इसकी बच्ची, VIP अबलग ब्रांड में दोस्तों माशाल्लाह। अगर ये अगर तैयार हो गई तो दोस्तों आपके पैसे ज़ाया कभी नहीं होंगे इंशाल्लाह। बकरी का चड्डा देखें, खूबसूरती देखें दोस्तों, बकरी का वजन दांतों में 6 पे आ गई है। रेट एक ही है दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए कमी पेशी नहीं होगी। ये देख लें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों एक ही रेट है, कमी पेशी नहीं होगी। 55,000 किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। जाने दे बकरी को आगे इधर। बच्चे को पकड़ के दूध पिलाना, पीछे आती है मगर पकड़ के दूध पिलाना पड़ेगा, क्योंकि पीछे पीछे तो आती है मगर छोड़ती नहीं है दोस्तों। दूध पकड़ के पिलाना पड़ेगा दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में ये बकरी मिल रही है, दांतों में 6। जरा चड्डा दिखा देता हूँ जरा, ये देखना तो माशाल्लाह माशाल्लाह। नसें देखें, ये दूध की पहचान ये होती है, बकरी की नसें होती हैं दोस्तों। ये देखें, दांत खोले बकरी की तरह, बकरी का बच्चा देखें, दांत देखें दोस्तों, बिल्कुल खूबसूरत दांत देखें तो 6 पे आ रही है। किसी दोस्त को चाहिए, सिर्फ और सिर्फ इसके 55,000। तो आइए मज़ीद देखते हैं दोस्तों, यहाँ से शौक आपको क्या कराता हूँ। जाना कहीं नहीं, वीडियो पूरी देखना, इंशाल्लाह मज़ा आएगा दोस्तों। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। दोस्तों आज मेरे पास बड़े पेट की जंबो साइज़ की बकरी आई है, फुल तैयारी पे दोस्तों। अनकरीब तकरीबन हफ्ता 10 दिन लेगी। चड्डा भी दोस्तों ऐसा है कि बैठा हुआ चड्डा है, को टूटा छूटा हुआ चड्डा नहीं है दोस्तों। बकरी दांतों में 6 पे आई है, इसका चड्डा दिखा देता हूँ, देख लो माशाल्लाह। अभी तो दिन पड़े हैं दोस्तों, मस्जिद ऐसी बनेगी कि तबीयत खुश हो जाएगा दोस्तों। बकरी का चेहरा देखें, वजन देखें दोस्तों। रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं होगा दोस्तों। काफ़ी बोलते कमी पेशी करो, कमी पेशी नहीं होगी। सिर्फ और सिर्फ 60,000। कराची वालों को डिलीवरी अलग से देनी पड़ेगी और कार्गो अलग से देना पड़ेगा। पंजाब वालों को 62 की पड़ेगी, कराची वालों के लिए 60,000 में रिक्शे का किराया देना पड़ेगा। सिर्फ और सिर्फ 60। ज़रा चलें आगे। 2 बच्चे आ गए दोस्तों, पैसे आ गए, आपके पैसे वसूल है इंशाल्लाह। तो आइए देखते हैं मज़ीद यहाँ से आपको शौक क्या करो। ज़रा उधर चला, ज़रा। सिर्फ और सिर्फ 60,000 में बकरी, वजनी बकरी मिल रही है आपको दोस्तों। कहीं भी आपको नहीं मिलेगी इस रेट में दोस्तों। इसका चड्डा देखें, और ये दूध वाली बकरी की पहचान ये कि चड्डा बैठा हुआ है दोस्तों। तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है, तो इंशाल्लाह उसका दीदार कराते हैं।
माशाल्लाह जी माशाल्लाह दोस्तों, आज बकरी मेरे पास आई है जो दूध की मशीन है, मशीन दोस्तों। ये देखें दोस्तों, इसका चड्डा दिखाता हूँ, पीछे से चड्डा देख लें जरा इसका। माशाल्लाह माशाल्लाह, लाने वाले को चैलेंज है, लाने वाले को सलाम। दोनों बच्चे मादी है, मगर बच्चों में थोड़ी भूल चूल हो गई है दोस्तों। दोस्तों रेट एक ही होगा, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए कमी पेशी नहीं होगी, सब बकरियों में कमी पेशी नहीं होगी। काफ़ी दोस्त तंग करते हैं बहुत, अख्तर भाई यार हमें फिलाना दोस्त हूँ, आपका फिलाना यार हूँ, मगर यार हम लोग पैसे दे के लाते हैं, माल पीछे से महंगा है दोस्तों, तो इसकी वजह से तो हम लोग रेट बोलते हैं एक। ये देख लें दोस्तों, दोनों मादी है, मगर बच्चों को पकड़ के दूध पिलाना पड़ेगा दोस्तों। ये देखें दोस्तों, फुल माशाल्लाह नसें इसकी दूध से भरी में दोस्तों। तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों एक ही रेट है, 65,000। 65,000 कराची वालों के लिए, 70,000 पंजाब पेशावर स्वात क्वाड जो भी देख रहा है 70,000। जिनको दूध चाहिए रमज़ान के महीने के लिए वो अख्तर भाई से ज़रूर रब्ता करें, क्योंकि बकरी चौआई करोगे इंशाल्लाह दुआएं दोगे नमाज पढ़ के, ये मेरा वायदा मेरी ज़बान आप लोगों से। सिर्फ और सिर्फ 65,000 नई बकरी है। इसका चड्डा तो देखे यार पीछे से यार, अगले बकरी थोड़ा ये देख लें दोस्तों, ये पहचान होती है दूध वाली बकरी की। तो आइए देखते हैं मज़ीद यहाँ से आपको शौक क्या कराता हूँ। बच्चों को सिर्फ पकड़ के दूध पिलाना पड़ेगा, जैसे अभी भाई ने बकरी को पकड़ा हुआ है, बच्चे नीचे दूध पी रहे हैं, इस तरह ये आप लोग मेहरबानी करके पकड़ के पिलाना। 2-3 दिन परेशानी होगी, उसके बाद ये बकरी अपने बच्चों को सूंघती रहेगी, फिर वो जाके मसला हल हो जाएगा दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 65। माशाल्लाह जी माशाल्लाह दोस्तों, आज मेरे पास एक बकरी आई है, VIP बकरी है, लाल माशाल्लाह नासी कलर में, अबलग प्रेण में। बच्चे पहले दिए, मगर बच्चे दोनों नर हैं दोस्तों, दोनों नर बच्चे हैं दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह, दोनों अबलग गुलाबी वांटों में। बकरी 4 दांतों में पहला बच्चा दिया है। बच्चे छोड़े नीचे, ये देख लें दोस्तों। रेट भी दोस्तों ऐसा है कि दिल खुश हो जाएगा, जो पहले कॉल करेगा दोस्तों उसके नसीब में बकरी होगी। सिर्फ और सिर्फ 50,000, सिर्फ और सिर्फ 50,000 में बकरी मिलेगी दोस्तों, दोनों बच्चों के साथ। ये देख लें, बच्चे दोनों गुलाबी बच्चे हैं और अबलग प्रेण में दोस्तों। रेट एक ही है, पंजाब वालों के लिए 55,000, कराची वालों के लिए 50,000। रक्शे का किराया अलग से लगेगा, चाहे कोई भी दोस्त ले, सिर्फ और सिर्फ 50,000 में। ये देख लें दोस्तों, 2 महीने के बाद तो यकीन करो दोस्तों, इनके 40,000 रुपये आप गिनती कर लो, इन बच्चों के 40,000 रुपये गिनती कर लो 2 महीने के बाद। सिर्फ और सिर्फ 50,000 में ये बकरी मिल रही दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए। तो आइए देखते हैं मज़ीद यहाँ से आपको शौक में क्या कराता हूँ। तो इंशाल्लाह देखते हैं, वीडियो पूरी दिखेगा करें, इंशाल्लाह अच्छी अच्छी बातें होगी और अच्छा अच्छा शौक कराता रहूँगा दोस्तों आप लोगों को।